खांसी कम करने के लिए नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रूपाली। ठंडी के सीजन में सर्दी खांसी की समस्या तो बहुत ही कॉमन होती है। उसके लिए एक इफेक्टिव होम रेमेडी बताती हूँ, वो है लौंग यानी कि क्लोव्स। इसमें यूजिनॉल करके एक एक्टिव प्रिंसिपल है जो अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल है, जिससे सर्दी खांसी आपकी कम हो जाती है। आयुर्वेदा प्रॉपर्टी है कटु, तिक्त, तीक्ष्ण, कफ, पित्त नाशकृत। तो ये कफ और पित्त दोषाओं को कम करती है। कटु और तिक्त है तो इसे आपको काढ़ा बना के लेना चाहिए या फिर इसका पाउडर बना के आप हनी के साथ ले सकते हैं, जिससे आपकी सर्दी खांसी कम हो, आपके गले की खराश कम हो और आपकी आवाज भी मधुर हो। तो इसे आप जरूर ट्राई कर सकते हैं। ईट हेल्दी, स्टे हेल्दी।